हेलो गाइस, आज हमारे पास आई थी ये एफ जेड की। ये देखिए आप, फ्रंट गरारी। ये देखिए आप, इसके दांते बिल्कुल ख़राब हो गए हैं। तो चैन सेट इनका भी ठीक है, पीछे की गरारी भी आप देख सकते हैं एकदम ओके है अभी, और चैन भी इनकी ठीक है। तो हम इसमें जो दूसरी गरारी डाल रहे हैं, ये देखिए, ये गरारी इसमें डाल रहे हैं। गाइस देखिए, ये हमने गरारी डाल दी है और इसकी चैन एकदम ओके ही थी, मैंने आपको पहले ही दिखा दिया था। ये चैन लूब है, इस तरीके से यहाँ चैन लूब कर देते हैं।